गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स ऑफ सरस्वती विद्या मंदिर बरबसेना बेतिया कॉमर्स सेक्शन। आफ्टर द एनालिसिस और अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर। इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर इज अ प्रोसेस इन विच द इनिशियल इन्वेस्टेड अमाउंट गेट मेनी टाइम्स इंक्रीज इन द फॉर्म ऑफ इनकम। नाउ वी सी दैट रिलेशनशिप बिटवीन investment multiplier and MPC, marginal propensity to consume, and investment multiplier and marginal propensity to save. As we know that investment assume as an expenditure over capital goods or investment goods, and according to Keynes that whenever there is expenditure of someone became the income of other person. That is the concept of Keynes ki किसी का व्यय किसी का आय होता है। तो वेन एवर देर इज एक्सपेंडिचर देर मस्ट बी एन इंक्रीमेंट इन इनकम ऑफ अदर पर्सन, एंड अकॉर्डिंग टू मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम ऑफ सोसाइटी दैट अनदर पर्सन वर गोइंग टू बी एक्सपेंड इनकम ओवर देयर कंजम्पशन, एंड दैट प्रोसेस विल बी कंटिन्यू, एंड एट ड्यूरिंग अ सर्टेन टाइम पीरियड द होल इनकम which is generated due to an initial change in investment, that is many times more than the initial investment, and that is known as investment multiplier, and that is the process of multiplier. And in these terms we find the value of multiplier. The value of multiplier is just the times by which the invested initial investment get changed in the form of income. So marginal propensity to consume and marginal propensity to save both plays a crucial and pivot role in the way of investment multiplier, its process and its functioning and its result. So today we have to be analyze the relationship between investment multiplier and marginal propensity to consume. As we see here, there is a direct relationship between investment multiplier and marginal propensity to consume. Marginal propensity to consume and investment multiplier is positively associated with each other, and there is a direct relationship. Higher the multiplier and vice versa. It means the higher the multiplier, higher the value of MPC, and lower the multiplier, lower the value of MPC. It means that MPC is primarily and directly responsible for the value of multiplier, because multiplier, the value of multiplier what depends upon the propensity to consume. Propensity to consume is high, higher the propensity to consume, higher the multiplier value, and lower the propensity to consume, lower the multiplier value. Thus multiplier is estimated as we know that K is denoted for multiplier, multiplier is denoted by K, and K equal to 1 by 1 minus MPC. So that is the relationship between investment multiplier and marginal propensity to consume. Marginal propensity to consume and multiplier, marginal propensity to consume and multiplier was positively associated because the value of multiplier what depends upon the marginal propensity to consume, or in another words we can say that the value of multiplier what depends directly upon the willingness of society expenditure. Samaj ke vyay kshamta aur uske tendency pe depend karta hai multiplier. Samaj jitna jyada vyay karega, kharch karega, expend karega, multiplier ka value utna hi jyada hoga. Isliye multiplier ko marginal propensity to consume ko multiplier ka dost kaha jata hai. On the other hand, the MPS, marginal propensity to save, यहाँ जो आप देख रहे हैं कि MPS, मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव, MPS को मल्टीप्लायर का दुश्मन कहा जाता है, क्योंकि वेन एवर देर इज एक्सपेंडिचर, एज वी नो दैट इन्वेस्टमेंट इज एज्यूम एज एक्सपेंडिचर, एंड वेन एवर देर इज एक्सपेंडिचर देर मस्ट बी इंक्रीज इन द इनकम ऑफ अदर पर्सन, एंड इफ अदर पर्सन इज मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव इज मोर देन ही जस्ट एक्सपेंड ओवर हिज कंजम्पशन लिटिल बिट। सपोज दैट की अगर MPS, marginal propensity to save 0.8 है
इसका मतलब है कि अगर 10 रुपया का हम इन्वेस्टमेंट करते हैं या खर्च करते हैं तो दूसरे को 10 रुपया आय की वृद्धि होती है। द एक्सपेंडिचर ऑफ समवन बिकेम द इनकम ऑफ अदर पर्सन। और दूसरे को जब 8 रुपया की 10 रुपया की आय की वृद्धि हुई और उसका MPS 0.8 है तो 8 रुपया बचा लेगा और मात्र 2 रुपया खर्चा करेगा, तो दूसरे तीसरे की आय में 2 रुपया की वृद्धि होगी। फिर उसी तरह से वो अकॉर्डिंग टू MPS 0.8 अगर सोसाइटी का MPS है तो 1 रुपया 2 रुपया में 1 रुपया 60 पैसा बचा लेगा, केवल 40 पैसा खर्च करेगा। तो दैट प्रोसेस विल बी कंटिन्यू एंड मल्टीप्लायर द साइज ऑफ मल्टीप्लायर विल गेट श्रंक्ड। तो अगर MPS समाज का ज्यादा होगा, सेविंग ज्यादा होगा तो मल्टीप्लायर का साइज छोटा होता जाएगा, और अगर कंजम्पशन ज्यादा होगा तो मल्टीप्लायर का साइज बड़ा होता जाएगा। इट मीन्स देयर इज अ इनवर्स रिलेशनशिप बिटवीन इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर एंड मार्जिन प्रोपेंसिटी टू सेव। देयर इज एन इनवर्स रिलेशनशिप बिटवीन इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर एंड MPS। इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर और MPS के बीच एक इनवर्स रिलेशनशिप है। लोअर द मल्टीप्लायर एंड वाइस वर्सा। इट मीन्स दैट लोअर द मल्टीप्लायर हायर द MPS। द वैल्यू ऑफ MPS जितना हाई होगा मल्टीप्लायर का वैल्यू उतना लो होगा, MPS जितना लो होगा मल्टीप्लायर का वैल्यू उतना हाई होगा। क्योंकि हम लोग जानते हैं कि MPC प्लस MPS बराबर 1 होता है, इसलिए अगर एक हाई होगा तो दूसरा को लो होना जरूरी है। तो MPS अगर हाई होगा तो मल्टीप्लायर लो होगा, और MPS अगर लो होगा तो मल्टीप्लायर हाई होगा। अब इसको एक एग्जांपल के द्वारा हम समझ लेते हैं। फाइंड MPC व्हेन इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर इक्वल टू 1। MPC को निकालिए अगर इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर 1 के बराबर दिया हुआ है। तो K बराबर 1/1 MPC, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि यह फॉर्मूला है हमारा मल्टीप्लायर का। गिवन दैट 1/1 MPC इक्वल टू 1, यानी ये मल्टीप्लायर जो है ये 1 के बराबर है, तो 1/1 MPC हो गया। 1 हम जानते हैं कि MPC प्लस MPS इक्वल टू 1 होता है, तो 1/1 MPC तो हमको MPS निकल जाएगा। MPC अगर 1 है तो 1-1=0, यानी MPS 0 हो जाएगा, यानी खर्च होगा ही नहीं। 10 रुपया खर्च होगा, इन्वेस्टमेंट होगा, दूसरे का आमदनी 10 रुपया बढ़ेगा, और वो 100 का 100 रुपया जो है वो बचत में चला जाएगा। दस वेन के इक्वल टू 1 मल्टीप्लायर इक्वल टू 1 MPC इक्वल टू 0, यानी उस स्थिति में एक ही राउंड इनकम में डेवलपमेंट 1 के बराबर होगा। 10 रुपया के एक्सपेंडिचर से 10 रुपया का इनकम बढ़ा, और केवल 1 times इनकम बढ़ेगा और मल्टीप्लायर का वैल्यू 1 रह जाएगा, क्योंकि अगला जो है वो 10 रुपया जो उसके आय में बढ़ा ड्यू टू 10 रुपया एक्सपेंडिचर या इन्वेस्टमेंट के कारण, वो उसका 10 का 10 रुपया उसके आय में वृद्धि हुई, और वो 10 का 10 रुपया जो है वो MPS में चला गया। यानी यहाँ पर जो MPC 0 हो गया, यानी MPS क्या है 1 है, यानी आय में जितनी वृद्धि हुई वो पूरा का पूरा बचत कर दिया गया, तो फिर फर्दर आय में वृद्धि नहीं होगी। उसी तरह से दूसरा है, फाइंड द वैल्यू ऑफ मल्टीप्लायर व्हेन MPC इक्वल टू MPS। अगर हम ये मान लें कि दोनों एक दूसरे के बराबर है, तो चूंकि दोनों का योग MPC प्लस MPS बराबर 1 होता है, तो दोनों अगर एक दूसरे के बराबर होंगे, एज वी नो MPC प्लस MPS इक्वल टू 1, तो दोनों अगर एक दूसरे के बराबर है इसका मतलब कि दोनों 0.5 है, और जब दोनों 0.5 होगा तो K इक्वल टू 1/MPS इक्वल टू 1/0.5। ये MPS का हमारा फॉर्मूला है मल्टीप्लायर का, MPS से K इक्वल टू 1/MPS, ये हमारा मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव का मल्टीप्लायर से रिलेशन है। और अगर MPS 0.5 होगा तो मल्टीप्लायर का वैल्यू 2 होगा, यानी अगला जो है 10 रुपया के एक्सपेंडिचर से 5 रुपया बचाएगा, 5 रुपया खर्च करेगा, फिर 5 रुपया का इनकम जनरेट होगा, फिर उसका अगला पर्सन जो है वो उस 5 रुपये में से 2.5 रुपया खर्च करेगा और 2.5 रुपया रखेगा। इस तरह से एट लास्ट हम देखेंगे कि इनकम में जो चेंज है ड्यू टू इन्वेस्टमेंट वो 2 के बराबर है। तो ये हो गया MPC और MPS का रिलेशन मल्टीप्लायर से। इन नेक्स्ट वीडियो वी आर गोइंग टू एनालाइज द वर्किंग ऑफ मल्टीप्लायर। टिल देन बाय, स्टे होम सेफ।